ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون عزيز ساتھیو اور دوستو معزز سامعین اکرام دینی اور ملی بھائیو آج میں آپ لوگوں کے سامنے جس موضوع پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں وہ موضوع ہمارے شیخ نے بتا دیا ہے پھر بھی میں آپ کو بتا دوں اس موضوع جو ہے وہ ہے رزق حلال و حرام رزق حلال و حرام اس موضوع کو آپ ذہن میں بیٹھائیں اور اسی کے متعلق میں آپ کے سامنے چند گفتگو رکھوں گا چند باتیں سامنے آپ کے پیش کروں گا یہ رزق حلال اور حرام جو ہے یہ ایسی چیز ہے کہ آپ سوچ سکتے ہیں کہ اسی رزق کی تلاش میں انسان اپنا گھر بار چھوڑ دیتا ہے والدین چھوڑ کے انسان ایک جگہ سے دوسری جگہ چلا جاتا ہے اسی رزق کی تلاش میں انسان نہ جانے کہاں کہاں سے چلا جاتا ہے اور ہم اور آپ جو ہے اسی رزق کی تلاش میں اپنے ملکوں کو چھوڑ کر کے سعودی عرب چلے آئے تو اس رزق میں اگر کمی اور کوتاہی رہ جائے یہ رزق اگر ہماری حلال کے بجائے حرام ہو جائے تو ہمارے لیے باعث خطرناک بن سکتی ہے یہ رزق ایک ایسی چیز ہے تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی جو میں نے سورہ بقرہ نمبر 172 آپ کے سامنے پڑھی ہے اس میں اللہ رب العالمین نے کیا ارشاد بیان فرمایا کیا فرمایا ہے فرمایا اللہ نے اے ایمان والو جو پاکیزہ چیزیں ہم نے تمہیں دی ہیں یا دے رکھی ہیں انہیں کھاؤ اور پیو اور اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرو اگر تم خاص اسی کی عبادت کرتے ہو اور تو اللہ نے یہاں پر اللہ کے بات کو رکھا ہے اگر تم اسی کی خاص عبادت کرتے ہو تو جو اللہ نے تمہیں دیا ہے عطا کیا ہے پاکیزہ روزی اسی کو کھاؤ اور پیو اور اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرو یہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا اس آیت شریفہ میں اہل ایمان کو اس بات کی طرف دعوت دی جا رہی ہے مومنوں کو اس بات کی طرف بلایا جا رہا ہے کہ تم تمام چیزیں جو بھی کھانے کی ہے کھاؤ جو اللہ نے حلال کی ہے جو اللہ نے حلال کی ہے اور اس پر اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرنے کی تاکید بھی کی ہے کہ یہ نہیں کہ صرف کھاؤ اور پیو اور عیش و عشرت کی زندگی گزارو اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین کا شکر بھی ادا کرو تو اس سے تو یہ کیا معلوم ہوا کہ اللہ کی حلال کردہ چیزیں جو پاک اور طیب ہوں اس کو کھاؤ اور پیو اور جو اللہ رب العالمین نے حرام قرار دے دیا ہے اگرچہ وہ آپ کے نفس کو بہت ہی مرغوب ہوں آپ کے نفس کو بہت ہی اچھا لگے پھر بھی آپ اس کو نہ کھاؤ جو پاکیزہ اور حلال چیز ہے صرف اسی کو کھاؤ اپنے نفس کی پیروی نہیں کرنی یہاں پر کہ یہ چیز بہت اچھی ہے تو چلو یہ بھی کھا لیتا ہوں یہ بھی لے لیتا ہوں یہ بھی استعمال کر لیتا ہوں گویا کہ وہی چیز آپ کو کھانی ہے جو حلال ہے دوسری بات ایک اور بتاؤں آپ کو کہ روزی جو ہے رزق اس کا تعلق ڈائریکٹ اللہ رب العالمین سے ہے اور اس کا تعلق توحید سے ہے روزی کا تعلق کس سے جڑتا ہے جا کے توحید سے جڑتا ہے کیسے
ये बराह रास्त तौहीद से क्यों जुड़ता है जाकर के, कैसे जुड़ता है? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह अनकबूत आयत नंबर 17 में बयान फरमाया है कि इन्नमा ताबुदून मिन दूनिल्लाहि औतारन व तखलुकून इफ्का इनल्लजीना ताबुदून मिन दूनिल्लाहि ला यमलिकून लकुम रिज़्क़ा फबतगु इंदल्लाहि रिज़्क़ा व अबुदूह व अशकुरू लहू इलैहि तुरजऊन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान किया कि तुम अल्लाह के सिवा बुतों की इबादत करते हो, पूजा करते हो, इबादत करते हो और झूठी मूठी बातें अपनी तरफ से गढ़ लेते हो, बना लेते हो। फिर अल्लाह ने कहा कि सुनो, खबरदार के अल्लाह ने कि सुनो, जिसकी तुम इबादत करते हो, जिसको तुमने खुद गढ़ लिया और खुद बना लिया है, तो कहते हैं कि जिन जिन की तुम अल्लाह के अलावा, अल्लाह के सिवा पूजा और पाठ करते हो, इबादत कर रहे हो, वो तुम्हारी रोजी के मालिक नहीं है। अल्लाह ने खुद कहा है इन्नल्लज़ीन ताअबुदून मिन दूनिल्लाहि ला यम्लिकून लकुम रिज़्क़ा, जिसकी तुम इबादत कर रहे हो वो तुम्हारे रिज्क के मालिक नहीं है। बस तुम्हें चाहिए, अल्लाह कहता है, बस तुम्हें चाहिए कि तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन ही से रोजियां तलब करो और उसी की इबादत करो और उसी की शुक्रगुजारी करो और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। इस आयत करीमा में पता चला कि रोजी देने वाला सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात है, कोई और आपको रोजी नहीं दे सकता है। तो गोया कि ये तौहीद का एक हिस्सा है कि रोजी सिर्फ तलब करनी है तो किससे? अल्लाह रब्बुल आलमीन से, कोई और उसका मालिक नहीं हो सकता है। इस आयत में अल्लाह ताला ने इस बात की तरफ इशारा किया है। दूसरी बात यह मालूम हुई कि यह बुत जिसकी तुम इबादत कर रहे हो, जिसको तुम रोजी रसा समझ रहे हो या रोजी के असबाब और वसायल समझ रहे हो, ये किसी भी चीज के मालिक नहीं है। ना ये बारिश बरसा सकते हैं, ना ये आपको खाना दे सकते हैं, ना पानी दे सकते हैं, ना जमीन से पौधा उगा सकते हैं, ना सूरज की हरारत आप पर ला सकते हैं, कहीं भी किसी भी चीज आपको फायदा नहीं पहुंचा सकते और ना इनके अंदर इतनी सलाहियतें हैं कि तुम किसी चीज उनके उनसे जो है फायदा उठा, कोई सलाहियत इनके अंदर नहीं है। दूसरी चीज यह है कि इस आयत में एक तस्वीर और दिया गया है, कि रिज़्क जो है, रोजी जो है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के दर से मिल सकती है और किसी दर से नहीं मिल सकती है। यह तस्वीर अल्लाह ताला ने इस आयत करीमा में दिया है। अब जाहिर सी बात है, इसी मामले में लोग गड़बड़ी करते हैं, वो सोचते हैं, जो लोग आस्थानों पे जाकर अपने जमीने नियाज को खम करते हैं, कब्रों पे जाकर के सजदा रेज होते हैं और जगह जगह जाकर के दर दर भटकते और फिरते हैं सिर्फ रोजी के लिए, उनके लिए ये आयत बहुत बड़ी मिसाल है कि वो जितनी भी जमीने नियाज को जाके जहां जहां खम कर ले, कहीं भी वो जाकर के सजदे और रुकू कर ले, लेकिन रोजी देने वाला सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की जात है। आप चाहे जितने अपनी जमीन न्यास को, अपनी पेशानी को चाहे जितनी रुसवा कर ले, कोई रोजी का मालिक आपके नहीं हो सकता है। इसी तरह से एक चीज और है, इस आयत करीमा में एक समरा भी बताया गया, एक फल बताया गया, जो अल्लाह ताला ने आखिर में कहा ना कि फबतहु इंदल्लाहि रिज़्क वअबुदूहु वश्कुरु, उसी की इबादत करो, उसी का शुक्रिया अदा करो। एक समरा और एक फल क्या बताया गया, वो ये है कि जिसका खाओ उसी की गाओ, जिसका खाओ को उसी का गाओगे कि किसी और का गाओगे। जिस कफीर के यहां, जिस मुदीर के तहत आप काम कर रहे हैं तो उसी की बात आपको माननी है, दूसरे की मानेंगे तो आपको तनख्वाह देगा? कभी नहीं देगा। अल्लाह ने कहा कि जिस रब की रोजी को तुम इस्तेमाल करते हो, जिसकी खाते हो, उसी के गुण भी गाना है, उसी का शुक्रिया भी अदा करना है, किसी और का नहीं अदा करना, उसी को अल्लाह ताला ने यहां पर बयान किया है कि जब रिज्क एक ही दर से मिल सकती है तो इबादत भी उसी के लिए है, इबादत के लायक भी वही है। और दूसरी जगह आप सजदा रुकू नजरों नियाज और कोई इबादत नहीं कर सकते, रोजी सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है। आज लोगों का एक तस्वीर जो बना हुआ है, और देखें आप तस्वीर किस तरह से लोगों बना हुआ है कि मैं दुकान बंद करके इसलिए नहीं जा रहा हूं कि इसी टाइम कस्टमर आ गया है, एक तस्वीर बना हुआ है कि मैं अभी 10 मिनट 20 मिनट चलो यहां तो माशाल्लाह हया वालों का डर है या शुरता का डर है कि नहीं बंद करूंगा तो आएगा और घरामा मार देगा या मुझे पकड़ के जेल में बंद करेगा। अपने मुल्कों की तरफ देखें,
अपने माशरे पर निगाह रखे, वो इसलिए दुकान नहीं बंद कर रहा है कि इसी वक्त कहीं कस्टमर आ गया तो वो चला जाएगा और मेरी रोजी जो है मिलनी है वो खत्म हो जाएगी, नहीं मिलेगी। इस डर से वो अपनी दुकान को नहीं बंद कर रहा है। इस डर से तिजारत करने वाला एक ताजिर उस वक्त उठ करके नहीं जा रहा है जहां हैया अलैहिस्सलाम और हैया फरार की आवाज आती है। उसका यह तसव्वुर है कि इसी वक्त मुझे रोजी मिल सकती है, लेकिन उसको नहीं मालूम है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जितनी मुकद्दर में लिख रखी है, अगर सुबह से शाम तक अल्लाह ने लिख दिया कि 10 रियाल 10 रुपए से ज्यादा नहीं मिलना है, तो तुम चाहे 24 घंटा दुकान खोल के रखो, 1 रुपया 1 रियाल ज्यादा नहीं मिल सकता है। तकदीर पर भरोसा होना चाहिए कि अल्लाह ने जो हमारे मुकद्दर में लिखा उतना ही मिलना है, चाहे सुबह से शाम तक कितना भी आप छक मारते रहो, कितने भी इंतजार करो कस्टमर का, 1 रियाल 1 रुपया ज्यादा नहीं मिलेगा। ये ईमान होना चाहिए एक मोमिन का और एक मुसलमान का, और इस ईमान के साथ अगर वो दुकान बंद करके चला जाता नमाज पढ़ने, तो उसकी बरकत की वजह से अल्लाह ताला उसकी रोजी बढ़ा सकता है, अल्लाह उसको रोजी दे सकता है, इजाफा कर सकता है। तो ये तसव्वुर पहले इंसान को अपने दिमाग और जहन से निकालना चाहिए। और एक अजीब बात तो यह है कि इंसान जो है रोजी को जमीन पर तलाश करता है। रोजी कहां तलाश करता है? जमीन पर तलाश करता है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या फरमाता है सूरह ज़ारियात में? अल्लाह ने फरमाया फिस समाइ रिज़्कुकुम मा तुअदून, तुम्हारी रोजियां आसमान में जिससे तुमको वादा किया जा रहा है। और आप रोजी कहां तलाश कर रहे हैं? जमीन पर तलाश कर रहे हैं। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वादा किया है कि रोजी तुम्हें हम कहां से देंगे? आसमान से देंगे, तो तुम जमीन पर तलाशते फिरो, तुम्हें रोजी नहीं मिलने वाली। जो अल्लाह ने मुकद्दर में तकदीर में लोहे महफूज में लिख दिया है उतना ही मिलना, उससे ज्यादा आपको नहीं मिलेगा, चाहे जितनी आप तलाश करो, चाहे जितना आप उसको ढूंढो। तो ये रोजी का मामला ऐसा है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई और नहीं दे सकता है। जितनी अल्लाह ने आपकी मुकद्दर में लिखा है उतना ही आपको हासिल होगा, चाहे जितनी आप सुबह से शाम तक। बार दफा देखें आप, बहुत सारे भाइयों का वाकया सुनने में आता है, बेचारे सुबह से शाम तक काम करते हैं और आखिर में जिसको पैसा देने वाला होता है, जो कफील या जो जिसका आप काम करते हो, पैसा मार के बैठ जाता है। क्यों ऐसा होता है? आप सुबह से शाम तक काम करें, पूरा पूरा महीना काम करें, और कोई ऐसा नुक्स और आयब निकाल के चला जाएगा और आपको पैसे नहीं देगा, मिलते ही नहीं आपको। पूछिए जो लोग पेंटर हैं, जो लोग चिप्स का काम करते हैं, जो लोग बढ़ई हैं, बहुत सारे लोगों के मामला इस तरह से सुनने में आते हैं। सुबह से शाम तक बेचारे खटते हैं, माल भी लगाते हैं, लेकिन एक दो आयब निकाल के वो सऊदी या जो भी कफील है, जो मालिक होता है, वो निकाल के चला गया और उसके बाद कैसा सादा मुश्किल कह के चला गया, बस आप बैठे। तकदीर में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपकी जितना लिखा है उतना ही मिलना है, चाहे जिस बहाने से अल्लाह ताला उसको काट देता है। अगर जो जुल्म कर रहा है, अगर जो आपकी रोजी पर डाका डाल रहा है, आपकी मेहनत पर डाका डाल रहा है, लेकिन आपको ईमान होना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है हलाल रोजी हमारे लिए मुतय्यन करके रखा है, वो अल्लाह हमें देख रहेगा। बाज दफा ऐसा भी होता है कि आप काम नहीं भी करते तब भी आपको ज्यादा मिल जाता है। ऐसा भी होता है कि आप 10 रियाल का काम करते हैं, आपको 100 रियाल देके जाता है, अल्लाह ने उतना लिख रखा था इसलिए आपको मिल गया। तो इसलिए इंसान के तसव्वुर जो है वो ये ना सोचे अल्लाह ने रोजी जितना आसमान से आपके लिए उतारा है उतना आपको मिल के रहेगा। आइए एक हदीस शरीफ देखते हैं। सुनन तिर्मिजी की रिवायत है, अल्लामा अल्बानी ने इस हदीस को हसन करार दिया है, और रावी हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ياخذ عني هؤلاء الكلمات فيعمل بهن او يعلم من يعمل بهن بهن فقال ابو هريره فقلت انا يا رسول الله فاخذ بيدي فعد خمسا وقال اتق المحارم تكن اعبد الناس وارض بما قسم الله لك تكن اغنى الناس واحسن الى جارك تكن مؤمنا واحب للناس ما تحب لنفسك تكن مسلما ولا تكثر الضحك فان كثره الضحك تميت القلب। यह हदीस सुनन तिर्मिजी में अल्लामा अल्बानी ने इस हदीस को हसन करार दिया है। देखिए तर्जुमा क्या फरमाया, रत बड़े कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम में से कौन सा शख्स है जिसको मैं चंद कलिमात सिखाऊं, चंद बातें सिखाऊं, और वो उस पर अमल करे, याद करे और दूसरों तक पहुंचाए। अब यहां आपकी भी जिम्मेदारी बन गई कि नहीं बन गई? जो बातें आपको इस स्टेज से हफ्तावारी या रोजाना पहुंचाई जाती है, यह आपकी जिम्मेदारी है कि उसको सुने, उसको याद करें
उस पर अमल करें और उसको दूसरों तक पहुंचाए। इसी को अल्लाह के रसूल ने इस हदीस में कहा है और अबू हुरैरा से बात कही है। ये जिम्मेदारी हमारी है, ये नहीं कि बस सुन के चले गए और खाना खा के चले गए, खलास उसके बाद हमारा काम खत्म हो गया। सुनना है, अमल करना है, उस पर लोगों को, उस बात को लोगों तक, दूसरों तक पहुंचाना भी है और उसको याद भी करना है। चार चीजें हमारी जिम्मेदारी बन जाती है। ये सब हम तमाम भाइयों के लिए ये एक मिसाल है। अल्लाह ताला के रसूल ने जो बताई हमारे लिए, फरमाया क्या, फकाला बोल रहा था, बोल रहा कहते हैं कि अल्लाह के रसूल मैं सीखना चाहता हूं, मुझे बताइए, मैं सीखना चाहता हूं, जो चीज आप बताना चाहते हैं अल्लाह के रसूल मुझे बताइए, मैं उसको सीखना चाहता हूं, चल कलमा तो क्या है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू हुरैरा का हाथ पकड़ा और हाथ पकड़ करके पांच चीजें गिनाई, पांच चीजों को शुमार के अल्लाह के रसूल ने क्या और फरमाया। पहली चीज, अल्लाह की हराम करदा चीजों से बचो, लोगों में सबसे बड़े आबिद बन जाओगे। अगर अल्लाह की हराम की हुई चीजों से बचते हो तो तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक लोगों के दरमियान सबसे बड़े आबिद बन जाओगे। दूसरी बात कहा अल्लाह के रसूल ने अबू हुरैरा से, अल्लाह की कसम है कि अल्लाह की तकसीम करदा रोजी जो है उस पर अगर राजी हो जाओ तो लोगों में सबसे बड़ा गनी बन जाओगे, मालदार बन जाओगे। अल्लाह ने जो तकसीम की है रोजी को, अगर उस रोजी पर आप राजी हैं जो अल्लाह ने आपके मुकद्दर में लिख रखा है तो लोगों में सबसे बड़े गनी और मालदार आप हो जाएंगे। तीसरी चीज अल्लाह के रसूल ने बनाया, पड़ोसी के साथ हुस्ने सुलूक करो, मोमिन हो जाओगे। गोया कि मोमिन होने के लिए शर्त है पड़ोसी के साथ हुस्ने सुलूक करना। यह नहीं है कि आप बड़े मोमिन हो, आबिद हो, मुस्लिम हो और पड़ोसी को तकलीफ दे रहे हो। आपने बहुत सारी हदीसें सुनी होगी पड़ोसी के ताल्लुक से, है अल्लाह के रसूल की बहुत सारी हदीसें, बहरहाल मेरा मौजू ही नहीं है। तो पड़ोसी के साथ उसने सलूक करने की वजह से इंसान क्या बन जाता है, मोमिन बन जाता है। चौथी चीज अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो अपने लिए पसंद करो वही दूसरों के लिए पसंद करो, मुसलमान बन जाओगे। जो अपने लिए पसंद करते हो, अगर आप पसंद नहीं करते कि हराम चीज खाए तो ये भी ना पसंद करे कि दूसरा भी खाए। अगर आप पसंद करते हैं कि मैं फजर में रोजाना उठ के नमाज अदा करूं तो जो दूसरा भाई आपका सोया हुआ है तो आपको ये पसंद होना चाहिए कि उसको उठाओ, रोजाना जगाओ, नमाज के लिए ले जाओ, ये आपकी जिम्मेदारी है। अगर आप उसको पसंद करते हैं कि मैं रोजाना सुबह अल्लाह के दरबार में हाजिर हूं तो दूसरे भाई की भी जिम्मेदारी है। अगर जो आपसे नाराज हो रहा है, खफा हो रहा है, लेकिन दावत दे रहा है, आपका काम है, धीरे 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 हो सकता है वो राह रास्त पर आ जाए। और पांचवी चीज अल्लाह के रसूल ने फरमाया अबू हुरैरा से कि ज्यादा मत हंसो, क्योंकि ज्यादा हंसना दिल को मुर्दा कर देता है। अब तो बड़े बड़े एक्टर बनते हैं ना लोग, हंसाने के बड़े बड़े चैनल चल रहे हैं, लोग बाकायदा लगा लगा के देखते भी हैं और हंसते भी हैं। इस्लाम का मिजाज ये नहीं है कि आप ज्यादा हंसे। इस हदीस से कई एक चीजें मालूमात हुई हमें, लेकिन जो मुझे अख्ज़ करना था वो ये है कि जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रोजी आपके मुकद्दर में लिख रखी है, अगर आप उससे राजी हैं, अगर आप उससे खुश हैं, तो जाहिर सी बात है आप सबसे बड़े आबिद हैं और सबसे बड़े गनी और मालदार हैं। तो हमारे ये ईमान होना चाहिए। दूसरी चीज, बहुत सारे आबिद की बात अल्लाह के रसूल ने कि अल्लाह के हराम करदा चीजों से आबिद बन जाओगे। यहां बहुत सारे लोग आबिद किसको समझते हैं, जो चुप्पा कुब्बा वाला हो, बड़ी बड़ी तस्बीह हो, है नमाज रोजे का पाबंद हो, हाजी नमाजी हो, है लोगों में उसका एक बहुत बड़ा आला मुकाम हो, लेकिन उसके दूसरा जो दूसरा पहलू है उस पर किसी की निगाह नहीं होती है। रोजी कहां से आती है, माल कहां से आता है, दौलत कहां से आती है, ये पैसा कहां से आता है, उसके दिल में जो खुराफात बसी हुई है वो पैसा दौलत माल ये जो इतने लंबे खर्चे चल रहे कहां से आता है, वो दूसरा पहलू लोगों की निगाह में नहीं होता है। और अल्लाह के रसूल ने उसी की तरफ इशारा किया है। आबिद वो नहीं है जिसको आप अपने माशरे में देखते हैं। इस हदीस से पता चला कि आबिद वो है जो इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो रोजी दी है उस पर खुश है और इधर उधर हेरा फेरी नहीं करता है। दूसरी चीज ये है कि ज्यादा हंसने से जो अल्लाह के रसूल ने कहा कि मना किया है, देखिए इस्लाम का एक मिजाज है। इस्लाम का मिजाज क्या है, इस्लाम का मिजाज है कि जो मेरे मानने वाले हैं, जो मुसलमान हैं, जो मोमिन हैं, वो बावकार और संजीदा जिंदगी गुजारे, बावकार और संजीदा जिंदगी गुजारे, बिना वजह
और बिलावजे की हकायतें, किस्सा, कहानियां गढ़ करके पेश करके लोगों को सुनाना, ये इस्लाम का मिजाज नहीं है। इस्लाम का मिजाज है कि आप अगर मुसलमान है, इस्लाम है, मोमिन है, तो आप बाकार जिंदगी गुजारे और ज्यादा हंसना इस्लाम के मुनाफी है। चूंकि ज्यादा हंसना क्या कर देता है, दिल को मुर्दा कर देता है, और जब दिल मुर्दा हो गया तो इंसान बस आते खुद मुर्दा हो जाएगा। इसलिए ज्यादा हंसने से परहेज करना चाहिए। और एक कदम आगे चले, रिस्क के बारे में चल रहा है कि रिस्क जो है ये रिस्क हलाल भी होता है और हराम भी होता है कि नहीं होता। रिस्क हलाल भी होता है और हराम भी होता है। और रिस्क का मामला इतना सीरियस है, इतना अहम है कि कोई पीर, फकीर, मौलवी, दरवेश, हत्ता कि नबी को भी अख्तियार नहीं है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिस चीज को हलाल कर दिया है उसको वो हराम कर दे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिसको हराम कर दिया है उसको वो हलाल कर दे या हलाल को हराम कर दे। किसी को अथॉरिटी हासिल नहीं है, हत्ता कि नबी को भी नहीं है। उसकी मिसाल आपके पास कोई है, उसकी मिसाल सूरह तहरीम पढ़े आप। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वहां पर अल्लाह के रसूल पर किस तरह से तंबीह की, क्या तंबीह किया, ऐ नबी तुम अपने ऊपर शहद को इसलिए हराम कर रहे हो ताकि तुम्हारी बीवियां राजी हो जाए, खुश हो जाए। यही तो है सूरह तहरीम में, जाके कुरान पढ़िएगा, मुताला कीजिएगा। गोया कि नबी ने अपने ऊपर शहद को हराम कर लिया था, कहा था समय शहद नहीं पीऊंगा क्योंकि मेरी बीवियों को ये चीज पसंद नहीं है। अल्लाह के रसूल हजरत ज़ैनब के पास जाया करते थे, कुछ देर ज्यादा बैठ जाते थे और वो शहद घोल करके पिला दिया करते थे। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा और हजरत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा दोनों ने ये बात आपस में तय की कि यार अल्लाह के रसूल ज्यादा देर वहां बैठते हैं, आएंगे तो कहना कि अल्लाह रसूल आपके मुंह से मगाफिर की बू आती है। मगाफिर एक खुशबूदार फूल होता है, उसमें मक्खियां बैठती है और जो है वो शहद बनाती है। अल्लाह के रसूल वहां गए तो वही बात हजरत हफ्सा ने कही, वही बात हजरत आयशा ने कही कि तो अल्लाह के रसूल ने क्या कहा, आज से मैं शहद पीऊंगा, नहीं हो सकता है हजरत ज़ैनब ने शहद पिलाया था और ये मगाफिर की महक वहीं से आ रही है। तो पता चला कि नबी को भी अख्तियार नहीं है कि जिस चीज को अल्लाह ने हलाल किया है वो हराम कर ले। ये बिल्कुल वाज़ह बात है और इसको आप जानते हैं। आदि बिन हातिम रज़ी अल्लाह तआला का नाम सुना होगा आप लोगों ने, हजरत आदि बिन हातिम रज़ी अल्लाह तआला को की एक रिवायत है, मैं उसको आपके सामने पेश करता हूं। देखिए आदि बिन हातिम रज़ी अल्लाह तआला की जो रिवायत है जिसको सुनन तिर्मिज़ी ने रिवायत किया है और हदीस सही है। हजरत आदि बिन हातिम कहते हैं कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, अतैतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफी उनुकी, कहते हैं कि सलीब मिन ज़हब, कहते हैं मैं अल्लाह के रसूल के पास आया और मेरे गर्दन में क्या था, एक सलीब था और वो सोने का था, लकड़ी का नहीं था, किस चीज का था, सोने का था। सलीब जानते हैं ना जो क्रिश्चियन लोग पहनते हैं, उनकी अलामत होती है। तो हजरत आदि बिन पहले ईसाई थे, तो अल्लाह के रसूल के पास उसी हालत में आए और उनके गर्दन में सलीब लटक रही थी। कहते हैं कि मैं आया तो अल्लाह के रसूल क्या कहते हैं, या आदि इतरह हादल वसल मिन उनुका, ऐ आदि इस बुत को अपने गर्दन से निकाल फें, इस बुत को अपने गर्दन से निकाल फें। फतरहतु फंतहैतु इला हुवा यकरू सूरह बकरा सूरह बरा, कहते हैं कि मैंने जब अल्लाह के रसूल ने कहा तो मैंने उसको निकाल करके फेंक दिया, मैंने उसको निकाल करके फेंक दिया। फिर उसके बाद अल्लाह के रसूल ने सूरह बरा की चंद आयतें तिलावत की, और चंद आयतें तिलावत की क्या, इत्तखदु अहबारहुम व रुहबानहुम व रुहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह, ये आयत अल्लाह के रसूल ने पढ़ी कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस आयत को पढ़ के फारिग हुए तो हजरत आदि बिन हातिम कहते हैं कि अल्लाह के रसूल यहूदो नसारा ने तो अपने उलमा की कभी इबादत नहीं की है, और आप कह रहे हैं कि लोगों ने अपने उलमा की, अपने दानिश्वरों की, अपनी दुर्वेशों की, अपने मौलवियों की क्या है, इबादत कर ली है। अल्लाह के रसूल ऐसा तो हमने कभी नहीं किया है कि हम अपने मौलवियों की इबादत करें। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं ठीक है आपने उनकी इबादत नहीं की, लेकिन ये बात तो है ना कि तुम्हारे उलमा या उनके उलमा जिस चीज को हलाल करार दे दिया तुमने उसको हलाल मान लिया, और जिस चीज को हराम कर दिया तुमने उसको हराम मान लिया, और इसी हलाल और हराम का मानना ही जो है यही इबादत करना है। इससे पता चला कि बगैर तहकीक के कोई चीज मौलवी की भी नहीं माननी चाहिए। अगर वो हवाला नहीं देता है, आपका इमाम, आपका मौलवी जिसको आप अपने गांव में रखे हैं या जिसको आप मानते हैं,
उस जरूरत है कि आप उससे पूछें कि अल्लाह है मौलाना साहब, इमाम साहब, आपने ये बात कही है, मिसाल कहा कि अल्लाह के रसूल की, कहा कि भाई कब्रों की ज़ियारत मज़ारात पर मत जाइए, हमने कह दिया मज़ारात मत जाइए, आप कहीं मिसाल दलील दीजिए, अल्लाह के रसूल ने कहा कब्रों की ज़ियारत करना सुन्नत है, तो उस मौलवी की ये जिम्मेदारी है कि आपको दलील दे कि ऐसे मज़ारात पर जाने से अल्लाह के रसूल ने मना किया है, चाहे कुफ्र हो, शिर्क हो, गुंबद बना हुआ हो, पुख्ता तामीराती काम हो, औरतों मर्दों का इख्तलात होता हो, कव्वालियां गाते हो, सजदे होते हो, रुकू होते हो, ऐसे जगहों पर अल्लाह के रसूल ने जाने से मना किया है, वरना आम कब्रस्तान पे आप जाइए और जाकर के आप कब्रों की ज़ियारत कीजिए, अल्लाह के रसूल ने कहा है कि ज़ियारत करना चाहिए, किससे आखिरत की याद आती है। कोई भी बात आप मानना है तहकीक के साथ, इसी को अल्लाह के रसूल ने इसकी तरफ इशारा किया है कि कोई भी बात बताई जाए तो जरूरत है इस बात की कि हलाल हो या हराम हो, उसकी तहकीक कर लेना हमारी जिम्मेदारी है। अगर आप तहकीक नहीं करेंगे तो मुमकिन है कि आप हराम में पड़ जाए, मुमकिन है कि आप फितना और फसाद में चले जाए। तो ये चीज हमारे लिए जो तहलील और तहरीम का मामला है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाथ में है, किसी उलमा, पीर, फकीर, दानिश्वर, दुर्वेश, किसी और के हाथ में नहीं है कि मौलवी अगर हराम कर दे तो आप हराम मान लें, मौलवी अगर हलाल कर दे तो आप हराम मान लें। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक है, जिसको चाहे हलाल करार दे और जिसको चाहे हराम करार दे, अल्लाह के रब्बुल आलमीन के हाथ में है। और अगर कोई उस मौलवी, पीर, फकीर, दुर्वेश के बताए हुए हलाल और हराम पर अमल करता है और कुरान और सुन्नत से साबित नहीं है तो वो शिर्क का मुर्तकिब हो रहा है और उस पर गुनाह और उसके कहने वाले पर भी गुनाह, दोनों पर, और दोनों शिर्क का इर्तिकाब कर रहे हैं। और मालूम हुआ कि दुनिया की कोई हस्ती ऐसी नहीं है जो हलाल और हराम कर दे सिवाय अल्लाह के या उसके रसूल के, जिसको अल्लाह ने रसूल को हुक्म दिया हो। इससे पहले मैंने बताया था आपको कि नबी को भी अख्तियार नहीं है, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहां पर एक आयत में यूं बयान किया है सूरह अत्तौबा आयत नंबर 32 में कि जिस चीज को अल्लाह ने रसूल को कहा है कि इसको हराम कर दो, वो हराम हो जाएगा। जैसे अल्लाह ने कहा قَاتِلُوا الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَا بِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ وَلَا يَدِينُونَ دِينَ الْحَقِّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حَتَّى يُعْطُوا الْجِزْيَةَ عَنْ يَدٍ وَهُمْ صَاغِرُونَ। फरमाया कि उन लोगों से लड़ो जो अल्लाह पर और क़यामत के दिन पर ईमान नहीं लाते और जो अल्लाह और उसके रसूल की हराम करदा चीजों को हराम नहीं जानते, अल्लाह और उसके रसूल की हराम करदा चीजों को हराम नहीं जानते, दीन हक को कबूल करते हैं, और उन लोगों में से जिन्हें किताब दी गई है यहां तक कि वो ज़लील ख़ुआर होकर अपने हाथ से जिज़िया अदा करें। तो यहां पर अल्लाह और उसके रसूल ने जो जैसे मिसाल के तौर पर बताऊं, जैसे मिसाल है जंगली गधा है, हलाल है कि हराम है, हैं? दो गधे, दो किस्म के गधे होते हैं, जंगली एक पालतू, दोनों में कौन सा हलाल है कौन सा हराम है? जंगली गधा हलाल है और पालतू गधा हराम है। तो अल्लाह के रसूल ही ने तो बताया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह चीज हमें बताई और अल्लाह के रसूल को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वही के जरिए से बताया है। तो जो चीज रसूल हराम करार दे दे वो भी हराम है, जिस अल्लाह के रसूल को जो अल्लाह ताला की तरफ से बताई गई हो। इस तरह की बहुत सारी मिसालें आपको मिलेगी कि अल्लाह ताला ने बहुत सारी चीजें अपने नबी के जरिए से हलाल और हराम की तमीज हमें करने का हुक्म दिया और बताया है। एक चीज और मानते हुए चले, किसी चीज को हलाल मान लेना ही काफी नहीं है, किसी चीज को हलाल मान लेना ही काफी नहीं है, उसके साथ तय्यिब भी होना चाहिए, पाकीजा भी होना चाहिए। एक चीज है, ये पानी है, हलाल है कि हराम है? हलाल है। इस पानी के साथ साथ, इस हलाल के साथ साथ तय्यिब भी होना चाहिए। अगर इसी को आप चोरी करके पिएंगे तो हालांकि हलाल है ना, लेकिन जो तय्यिब और पाकीजा, पाकीजगी इसमें होनी चाहिए, वो खत्म हो ही नहीं रहेगी। किसी के जानवर आप चोरी करके ले आए, मिसाल गाय है, बकरा है, मुर्गी है, मुर्गा है, कोई भी चीज है, और आप उसको ले आए, अल्लाह ने उसको हलाल करार दिया है, लेकिन चूंकि आप चोरी करके लाए हैं इसलिए वो हलाल तो है लेकिन पाकीजा नहीं रह गया, तय्यिब नहीं रह गया। तो हलाल के साथ साथ उस माल का पाकीजा होना
तय्यब का होना भी जरूरी है। इसके साथ साथ इस चीज को याद रखें हमेशा। कैसे मालूम हो? देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह आराफ में बहुत सारी चीजें बयान की है। फरमाया अल्लज़ीन यत्तबिऊन अर्रसूल अन्नबिय्युल उम्मी अल्लज़ी यजिदूनहू मक्तूबन عنده عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم إلا غلال الذي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون। सूरह आराफ आयत नंबर 157 में अल्लाह ने फरमाया कि जो लोग ऐसे रसूल नबी उम्मी का इत्तबा करते हैं, ऐसे रसूल नबी उम्मी का इत्तबा करते हैं जिनको वो लोग अपने पास तौरात और इंजील में भी पाते हैं। हमारे नबी का जिक्र तौरात और इंजील में भी मौजूद है। तो अल्लाह ने कहा कि जो लोग अपने नबी उम्मी का इत्तबा करते हैं और लोगों के पास क्या है, तौरात और इंजील में भी उस नबी का जिक्र मौजूद है, तो वह नेक काम का हुक्म देते हैं, बुराई बुरी बातों से रोकते हैं और पाकीजा चीजों को हलाल बताते हैं और गंदी चीजों को हराम बताते हैं, हराम करते हैं, हराम फरमाते हैं उन लोगों पर जो बोझ और तौक थे उनको दूर करते हैं। तो यहां पर देखें कि नबी ने, अल्लाह ने कहा कि नबी की खासा, नबी का मनसब यह है कि पाकीजा चीजों को हलाल और गंदी चीजों को हराम। अल्लाह ने बताया कि ऐसे नबी और ऐसे रसूल करते हैं वो नबी जिसको आप उम्मी कहते हैं। उम्मी जानते हैं किसको कहते हैं? किसको उम्मी कहते हैं? अनपढ़ को उम्मी कहते हैं, जो लिखना और पढ़ना न जानता हो। अगर हमारे मुआशरे में कोई ऐसा शख्स है जो लिखना और पढ़ना न जानता हो तो हम उसको किस निगाह से देखते हैं? बड़ा जाहिल आदमी है ना, यानी मायूस समझा जाता है। जो हमारे मुआशरे में अनपढ़ हो, जाहिल हो, अंगूठा टेप हो, वो हमारे मुआशरे में क्या समझा जाता है? जाहिल और मायूस लोगों की निगाह। आदमी आ रहा है, इससे बच के रहो भाई, पता नहीं क्या बोल देगा, क्या बक देगा, है कैसी बातें करेगा, इससे बचना ही बेहतर है। वही रफा तब जाहिर ना पारो, इससे बेहतर है कि सलामती के साथ निकल लो यहां से, वरना पता नहीं क्या क्या बकेगा, है कि नहीं है। लेकिन हमारे नबी की शान यह है कि उम्मी का होना, इस आयत में अल्लाह के रसूल को अल्लाह ने क्या कहा, उम्मी है, उम्मी का होना, अनपढ़ का होना, जिसको हम और आप बहुत मायूस समझते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए यह आयने कमाल है। क्यों? उम्मी का होना कुरान करीम का मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह होने का बहुत बड़ा सबूत है। अगर अल्लाह के रसूल किसी उस्ताद के सामने जाकर के जानवे तलम्मुस ना करते, कोई आपका उस्ताद होता, आप लिखना पढ़ना जानते, आपको बहुत सारी चीजें मालूम होती, तो वही मक्का वाले कुफार वाले या बाप के लोग ये कहते कि वो भी फला के उस्ताद शागिर्द है, फला वो लिखना पढ़ना जानते, तो हो सकता अपने हाथों से कुरान को लिख लिया हो। अल्लाह के रसूल जानते ही नहीं थे पढ़ना लिखना, ना आपका कोई उस्ताद था, ना आपने किसी से पढ़ा था। तो उम्मी का होना मुनज़्ज़ल मिन अल्लाह कुरान करीम का होने का सबसे बड़ा सबूत है कि अल्लाह ताला ने एक उम्मी पर कुरान करीम को नाज़िल किया। कोई ये नहीं कह सकता है कि अल्लाह के रसूल लिखना पढ़ना जानते थे, इसलिए उम्मी कहा गया। तो जो हमारे माशरे में मायूस समझा जाता था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वो आईने कमाल है। तो अल्लाह ताला ने यहां पर उम्मी कहा है। इसी तरह से इस आयत से और ये भी मालूम हुआ कि किसी चीज को इस्तेमाल करने के लिए हलाल होना ही काफी नहीं है, पाकीजा होना जरूरी है, और इसकी ताईद इस हदीस से होती है। इस हदीस में देखिए हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु की जो रिवायत फरमाया, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها الناس إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال يا أيها الرسول كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث وأغبر
اشعث اغبر يمد يديه الى السماء يا ربي يا ربي ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فانا يستجاب لذلك رواه مسلم. مسلم شریف کی روایت ہے. اور اس حدیث پر دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں سمجھاتا ہوں کہ اللہ کے رسول نے بھی کتنی واضح طور پر اس بات کو بیان کی ہے. فرمایا ابو ہریرہ نے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اے لوگو بے شک اللہ رب العالمین پاک ہے اور پاکیزہ چیز ہی کو قبول کرتا ہے. طیب ہے اللہ تعالیٰ اور طیب چیز ہی کو قبول کرتا ہے. اب آپ سوچ لیں آپ جو صدقہ دیں خیرات دیں زکات نکالیں اللہ کے راستے میں جو آپ دیں اگر آپ کا وہ عطا کردہ مال جو آپ دے رہے ہیں اگر وہ حلال نہیں ہے پاک نہیں ہے تو کوئی فائدہ آپ کو پہنچنے والا نہیں چونکہ اللہ اس کو قبول کرتا ہی نہیں ہے چونکہ وہ پاک ہے ہی نہیں. ان اللہ طیب لا يقبل الا طیبا. اللہ رب العالمین اسی مال کو قبول کرتا ہے جو پاک ہو طیب ہو پاکیزہ ہو. پھر اللہ نے فرمایا کہ اور اللہ نے مومنین کو وہی حکم دیا ہے جو مرسلین کو حکم دیا ہے. جو انبیاء کو رسول کو اللہ نے حکم دیا وہی حکم مومنوں کو بھی اللہ تعالی نے دیا ہے. اے رسولو پاک غذا کھاؤ نیک عمل کرو تم جو کچھ کر رہے ہو. دیکھیں اللہ تعالی نے اللہ کے رسول نے کیا کہا اے مومنو پاک غذا کھاؤ پھر عمل کرو. یہ نہیں کہا عمل کرو پھر پاک غذا کھاؤ. گویا کہ پاک غذا کھا کے جو آپ عمل کریں گے وہی قابل قبول ہوگا ورنہ نہیں ہوگا. ترتیب اللہ کے رسول نے اس میں جو بتایا وہ یہی ہے کہ اے لوگو یا ایو رسول اے رسولو کلو من الطیبات وعملو صالحا. اے رسولو پاک غذا کھاؤ اور نیک عمل کرو تم جو کچھ کر رہے ہو اس سے میں بخوبی واقف ہوں. اور فرمایا اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو پاک روزی کھاؤ. پھر اس آدمی کا ذکر کیا اللہ کے رسول نے جو لمبا سفر کر کے آتا ہے سر کے بال بکھرے ہوئے ہیں کپڑے پھٹے ہوئے ہیں میلے کچیلے ہیں گرد آلود ہیں آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کے کہتا ہے یا ربی یا ربی. اس کا کھانا حرام اس کا پینا حرام اس کا لباس اس کی پرورش حرام. اور تو دعا کیوں کر قبول ہو سکتی ہے. یہ چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کر. اب آئیے اس حدیث میں تھوڑا سا تشریح کرتے ہیں اس حدیث میں کیا اللہ کے رسول نے فرمایا. ایک تو حدیث سے معلوم ہوا کہ چیز وہی قبول ہوگی جو پاک اور طیب ہوگی. جیسے آپ کا عقیدہ طیب ہونا چاہیے عمل طیب ہونا چاہیے مال طیب ہونا چاہیے صدقہ و خیرات جو آپ کر رہے ہیں وہ طیب ہونا چاہیے. جس چیز کے ساتھ طیب کی صفت لگ گئی وہ چیز اللہ کے بارگاہ میں قبول ہو جائے گی. اور اگر طیب کی صفت نہیں ہے تو قبول نہیں ہو سکتی ہے چاہے جتنا آپ اللہ کے راستے میں دے دیں پورا کا پورا آپ لاکھوں دے دیں اور اگر وہ حلال نہیں ہے حرام ہے تو اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہو سکتا ہے. چونکہ شرط ہے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ مال جو آپ دے رہے ہیں تو پاک ہو اور صاف ہو. ہمارا کلمہ بھی طیب ہے کہ نہیں کلمہ طیب ہے. اور کلمہ طیبہ کہتے ہیں پہلا کلمہ طیب کہ نہیں ہے. اور اللہ نے قرآن میں کہا کہ الم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة اصلها ثابت وفرعها في السماء. سورہ ابراہیم آیت نمبر 24 میں اللہ نے فرمایا کہ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالی نے پاکیزہ بات کی مثال کس طرح بیان فرمائی. مثلا ایک پاکیزہ درخت کے جس کی جڑ مضبوط ہے اور جس کی ٹہنیاں آسمان میں ہیں. تو پاکیزہ بات اللہ تعالی نے کی ہے اور جس کا جڑ جو ہے بہت مضبوط ہے اس کی ٹہنیاں آسمان میں ہیں. تو پاکیزہ یہاں پر اللہ تعالی نے کہا کشجر طیبہ پاکیزہ درخت کی مثال دی ہے. درخت کی مثال اللہ نے کیوں دی ہے معلوم ہے؟ کبھی غور کیے فکر کریں درخت یہ عجیب چیز ہے کہ سورج جب نکلتا ہے تو سب سے پہلے اس کا اثر درختوں پر پڑتا ہے. سب سے پہلے اس کا اثر درختوں پر پڑتا ہے اور پیڑ پودے جو ہوتے ہیں اس پر اس کا اثر پڑتے ہی جو ہے آکسیجن چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں درخت. جیسے اس پر اثر پڑتا ہے جو انسانی زندگی کے لیے بہت ہی مفید ہے. اور اس کا اثر اسے پوچھئے جو صبح سویرے اٹھتے ہیں نماز پڑھتے ہیں چہل قدمی کر لے نکلتے ہیں اور لوگ نکلتے ہیں اسے پوچھئے کہ اس کا اثر کتنا بڑا ہوتا ہے. آکسیجن صبح سویرے چھوڑتے ہیں اور یہ سلسلہ آکسیجن کا دن بھر چلتا رہتا ہے. جب دن غروب ہو جاتا ہے تو وہی درخت جس پر سورج کا سب سے پہلا اثر پڑتا ہے ڈوبنے کے بعد وہ مرجھانے لگتے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ چھوڑنے لگتے ہیں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ رات میں درخت کے نیچے مت سو. اللہ نے کہا کاشا جا رہا تیل طیبہ
पाक दरख्त की मिसाल अल्लाह ताला ने यहां पर दी है। मालूमा के शजरे तैयबा जिस तरह बहुत ही मुफीद और फायदेमंद है, इसी तरह कलमे तैयबा अगर आदमी की रूह में उतर जाए तो उसके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है और नफा बख्श है। शादी ब्याह के मौके पर लड़का लड़की ढूंढते कि नहीं आप लोग? ढूंढते हैं ना भाई, किसी के पास लड़का है किसी के पास लड़की है तो क्या जो मर्जी आती है ढूंढ लेते हैं? कि उसमें भी आप देखते हैं कि फलां लड़का कैसा है, उसका खानदान कैसा है, उसके घर वाले कैसे हैं, और अगर सबको ना देखें तो कम से कम आप लड़का को जरूर देखते हैं कि लड़का साफ सुथरा है नहीं है, चाल चलन कैसा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम ने यहां पर देखिए क्या बयान फरमाया है, शादी ब्याह के मौके पर जो लोग रिश्ता तलाश करते हैं उसमें भी अल्लाह ताला ने शर्त लगा दी है। क्या शर्त लगाई है? कि लड़का तैयब हो और लड़की तैयबा हो, तभी रिश्ता बन सकता है, जुड़ सकता है। अल्लाह ने सूरह अन्नूर आयत नंबर 26 में अल्लाह ने फरमाया कि अल खबीथातु लिल खबीथीन वल खबीथून लिल खबीथात वत तैयबात लित तैयबीन वत तैयबून للطيبات اولئك مبرؤون بما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم। ऐसा नहीं है कि आप चाहे जहां जैसे चाहे बंधन में बांध दें अपने बेटे को या अपनी बेटी को या अपनी बहन को। अल्लाह ने शर्त लगाई है कि खबीस और तय खबीस मर्दों के लिए है, मर्दों के लायक है, और खबीस मर्द खबीस औरतों के लायक है, और पाक औरतें पाक मर्दों के लिए है, और पाक औरतें पाक मर्दों के और पाक मर्द पाक औरतों के लायक है। तभी जोड़ा भिड़ेगा, तभी सही होगा, तैयब और तैयबा तभी जाकर के बैठेगा। अल्लाह ताला ने यहां पर शर्त लगाई है कि तैयब तैयबा के लिए है और तैयबा तैयब के लिए, खबीस खबीसा के लिए, खबीसा खबीस के लिए। ये नहीं कि जैसे तैसे लड़की को लड़के को आपने शादी ब्याह कर दिया और अपने पीछे छुड़ा लिया, अब वो चाहे कुफ्र करे, शिर्क करे, मजारात पे जाए, नजरोनियाज करे, हलवा बनाए, पराठा बनाए, कोई मतलब नहीं आपसे। आप उसके जिम्मेदार होंगे अगर आपकी बेटी बहन जो भी है बेटा अगर इस रास्ते पर चला गया और मुलव्वस हो गया कुफ्र शिर्क में, तो जिम्मेदार उसके वालिदैन होंगे, और जितना वो गुनहगार होगी वो लड़की वो बहन आपकी, उतने ही उसके वालिदैन भी गुनहगार होंगे, जो कि उन्होंने देखा नहीं कि रिश्ता कैसे और कहां किया जा रहा है। इसलिए अल्लाह ने कहा तय्यब का होना शर्त है, लित्तय्यबीना लित्तय्यबात और वत्तय्यबूना लित्तय्यबात। आखिर में जब आदमी की रूह निकलने लगती है ना, तो उस वक्त भी फरिश्ते तय्यब का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कि नहीं करते हैं? यहां सिर्फ रोजी का मामला नहीं है, बहुत सारी चीजें, मैंने कई मिसालें आपको तय्यब की दे दी हैं। फरमाया अल्लाह ताला ने सूरह नहल आयत नंबर 32 में अल्लज़ीना ततवफ्फाहुमुल मलाइका तय्यिबीना सलामुन अलैकुम उदखुलुल जन्नत बिमा कुंतुम तअमलून। वो जिनकी जाने फरिश्ते इस हाल में कब्ज करते हैं कि वो पाक और साफ हो, तय्यिब हो, तो क्या कहा जाता है? फरिश्ते क्या कहते हैं उनसे? तुम्हारे लिए सलामती ही सलामती है, जाओ जन्नत में अपने आमाल के बदले दाखिल हो जाओ। अगर आप तय्यिब हैं, फरिश्ते आपके जान निकाल रहे हैं, तो क्या कहते हैं? सलामती ही सलामती है, जाओ और जन्नत में सलामती के साथ दाखिल हो जाओ, तुम्हारे आमाल का बदला है। इसी तरह से जन्नत में दुखूल जब होगा तो वहां भी जरूरी है कि आप तय्यिब हो, और उस वक्त कहा जाएगा, फरिश्ते क्या कहेंगे? वसीक अल्लदीन कफरू रब्बहुम इलल जन्नति ज़ुमरा हत्ता इज़ा जाउहा वफुतिहत अबवाबुहा वक़ाल लहुम ख़ज़नतुहा सलामुन अलैकुम तिबतुम फ़ादखुलूहा ख़ालिदीन। फरिश्ते वहां भी कहेंगे अस्सलामु अलैकुम, आइए आइए, अहलन व सहलन, मरहबा, आप पाकीज़ा लोग हैं, साफ सुथरे लोग हैं, आपका अकीदा तय्यब था, आपका माल तय्यब था, सब कुछ तय्यब था, अहलन व सहलन जन्नत में आइए दाखिल हो जाइए। ये फरिश्ते उस वक्त भी आपको दाखिल करेंगे जब आपका अमाल तय्यब होगा, तो ऐसे नहीं आपको कोई मुकाम मिल जाएगा, जन्नत में दाखिले के लिए भी तय्यब का होना जरूरी है। अब आइए इस हदीस के आखिर में जो जिक्र किया गया है उस आदमी का, तुम मदा कर रजुल है ना, उस आदमी का अल्लाह के रसूल ने जिक्र किया कि युतीर उस सफर, लंबा सफर करके आया। चूंकि आदमी जब सफर में होता है तो उस वक्त दुआ कबूल होती है, और हदीस भी है, आप सुनते हैं और जानते भी हैं कि सफर में दुआएं कबूल होती हैं, इसीलिए कहा जाता है भाई आप सफर में जा रहे हैं हमारे लिए आप दुआ कीजिए। और अगर सफर लंबा हो
और इम्कान बढ़ गए कि नहीं बढ़ गए? अगर सफर छोटा है, मैं बुरैदा से हूं ऐसा है, छोटा है, अगर मैं बुरैदा से साजर चला जाऊं, दवा भी चला जाऊं, लंबा हुआ कि नहीं हुआ? जितना लंबा सफर होगा उतने ही दुआ की कबूलियत के इम्कान बढ़ जाएंगे। अल्लाह के रसूल ने कहा युतील सफर, एक तो सफर में था ही वो मुसाफिर था ही, और लंबा सफर करके वो शख्स आ रहा है, तो उस वक्त भी दुआ की कबूलियत के इम्कान और बढ़ जाते हैं। और देखिए आप, अल्लाह ने कहा अशासा अखबारा, सर के बाल बिखरे हुए हैं, दीवानों की तरह दिखता है। अगर इंसान परेशान होता है तो सर के बाल बिखरे कि नहीं देते? और ऐसी हालत में जब आदमी अल्लाह से दुआ करता है, जब परेशान होता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन तो अल्लाह बंदों की दुआओं को कबूल करने वाला है। एक तो सफर, दूसरा लंबा सफर, तीसरा दीवारों की तरह दिखता है, बिल्कुल गुबारा जो है बाल बिखरे हुए हैं, मजनू दीवाना लगता है। और इसलिए आप देखें हाजी को दसवीं लिज्जा को कहा गया ना कि सर शिलावा, क्योंकि हाजी उस वक्त तक ऐसे बाल बिखरे हुए रहते हैं, कंघी नहीं करता कहीं बाल ना गिर जाए, टोपी नहीं लगाता कि ममनू है। तो ऐसी हालत में जब अल्लाह से दुआ करेगा तो ज्यादा अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल करेगा। तो इस तरह से, और इसी तरह से कपड़ा गुबार आलूद है, मैला कुचैला है, बेचारा दूर दराज से सफर करके आ रहा है, तो और ज्यादा इम्कान बढ़ गए कि नहीं दुआ की कबूलियत के? एक तो लंबा सफर, दूसरा लंबा सफर, तीसरा मजनू दीवाना पागल की तरह दिख रहा है, और चौथी बात क्या है उसमें? कपड़ा गंदा मैला कुचैला है, अशासा अखबारा, बिल्कुल गुबार आलूद है, रेत से अटा हुआ है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कर रहा है। और चौथी चीज जो बताई इसमें कि आसमान की तरफ हाथ उठाता है। अगर आप आसमान की तरफ हाथ उठाकर अल्लाह से दुआ करें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन आप की दुआ को और जल्दी कबूल करता है। आसमान की तरफ हाथ उठाता है, जब आदमी अपने हाथ को आसमान की तरफ उठाता है तो दुआ की कबूलियत के इम्कान और ज्यादा बढ़ जाते हैं। फिर क्या कहता है? या रब्बी, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे रब। अब देखिए, जब कोई शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन की इस सिफत के साथ दुआ करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की दरिया रहमत जोश में आ जाती है। यह रब की सिफत जो है यह एक उमूमी सिफत है और तमाम सिफत पर यह गालिब है। रब की सिफत ऐसी है कि इसी सिफत रुबूबियत से हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने भी दुआ मांगी थी। क्या दुआ मांगी थी? रब्बना ज़लमना अनफुसना वइन लम तग़फिर लना वतरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। अल्लाह हजरत इब्राहिम, हजरत आदम चाहते तो किसी और से दुआ मांग लेते, किसी और सिफत से, लेकिन रब रुबूबियत की जो सिफत है अल्लाह रब्बुल आलमीन की है, इसकी बड़ी अहमियत है। और वही जो मुसाफिर आ रहा है वो कहता है या रब्बी, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे रब। फिर देखें आप, जब और इसी सिफत को जब शैतान ने देखा कि अरे हजरत आदम को जिनको मैंने जन्नत से निकलवा दिया और अल्लाह की नफरमानी कर बैठे, फिर भी अल्लाह ने इनको माफ कर दिया, और माफ किया इसलिए कि इन्होंने अल्लाह के रब का हवाला दिया, रब की जो सिफत थी उससे हवाला दिया। तो शैतान ने कहा चलो मैं भी मांग के देखता हूं, देखिए अल्लाह ताला हो सकता है मेरी भी दुआ कबूल कर ले। तो शैतान ने भी दुआ मांगी, सूरह अल-हिज्र आयत नंबर 36, उसके आगे पीछे आप कई आयतें हैं, अब उसको पढ़ें। उसमें मेरा मकसद जो मैं बयान कर रहा हूं, रब्बी फअंज़िरनी इला यौम युबअसून, कहा है मेरे रब मुझे उस दिन तक मोहलत दे दे जबकि लोग दोबारा उठ खड़े हुए थे। कयामत तक उसने अल्लाह रब्बुल आलमीन से मोहलत मांगी, तो अल्लाह ताला ने कहा कि जा, कयामत तक तुझे मोहलत है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जब शैतान की दुआ कबूल कर सकता है रब की सिफत से, और जो लोग यहां कहते हैं ना कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी तो आसमान पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा देखा था, कहते ना, कहते ना इस बात को। अब मुझे यह बताइए कि शैतान ने कौन से वसीला बीच में पकड़ा था जो अल्लाह ने कबूल कर लिया दुआ को? इसका मतलब यह है कि कोई वसीला मौजूद नहीं था जो दुआएं, जो लोग इस बात को
साबित करते हैं, वो बिल्कुल मौजूर गड़ी हुई बातें पेश करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को का नाम देखा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा देखा, उसकी वजह से अल्लाह ने हजरत आदम की दुआ को कबूल किया। ऐसी कोई बात नहीं है, रब का हवाला देकर के हजरत आदम ने दुआ की, अल्लाह ने कबूल कर ली, और शैतान ने भी रब का हवाला देकर के दुआ की और अल्लाह ने उससे भी कहा कि जाओ कयामत तक तुझे छूट है। तो शैतान की दुआ अल्लाह कबूल कर सकता तो हमारी आप नहीं कर सकता? दुआ करने वाला तो होना चाहिए, ऐसा बंदा ऐसा आदमी तो हो जो अल्लाह की दुआ अल्लाह से दुआ कर सके। बहरहाल और आपको बताओ, अहद अरस्त में अल्लाह ताला ने जब हमसे और आपसे मुआहदा लिया था तो वहां भी पूछा था, क्या पूछा था? अलस्त तो मेरा बेको, क्या मैं तुम लोगों का रब नहीं हूं? ये नहीं पूछा कि मैं तुम्हारा अल्लाह नहीं हूं, क्या तुम्हारा खालिक नहीं हो, तुम्हारा राजिक नहीं हो? अल्लाह ने क्या पूछा? अलस्त तो मेरा बेको, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं? अल्लाह चाहता तो कोई और सवाल कर सकता था ना, लेकिन वहां भी अल्लाह ने रब का हवाला देकर के पूछा। अल्लाह रब्बुल आलमीन की सबसे बड़ी और आज सिफत जो है वो क्या है? रब है। और सिफत रुबूबियत भी हवाला देकर के वो आदमी जो लंबा सफर करके आता और कहता या रब्बी ए रब ए रब, जबकि उसके साथ दुआ की कबूलियत की बहुत सारे इम्कानात हैं, तब अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि क्या फरमाया अल्लाह के रसूल ने कि उसका खाना हराम, उसका पानी पीना हराम, उसका लिबास हराम, उसकी परवरिश हराम, तो दुआ क्यों कबूल हो सकती है? अब बताइए आप दुआएं कैसे कबूल होंगी आपकी? गोया कि रिज़्क़े हराम अगर आप खाते हैं पीते हैं और उसी रिज़्क़े हराम से आपकी आपके बच्चों की परवरिश होती है और करते हैं लिबास पहनते हैं, तो आप चाहे जितने इम्कानात आपके पास दुआ की कबूलियत के हो, कबूल दुआ नहीं हो सकती है, चाहे अल्लाह रब्बुल आलमीन की रुबूबियत का ही हवाला देकर के आप क्यों ना दुआ करें, दुआ कबूल नहीं हो सकती अगर आप हराम खाते हैं पीते हैं और सारे जिंदगी में आपकी वही चीज रवा दवा है, तो दुआ कबूल नहीं हो सकती आपकी। ये बहुत वाज़ह मिसाल आपके सामने, इसलिए मेरे भाई और दोस्तों अपनी रोजी को हलाल बनाओ। अगर आपने इस पर गौर नहीं किया, अगर आपने इस पर तवज्जो नहीं दी, तो आप खसारे में और घाटे में दुनिया में भी होंगे और आखिरत में भी होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मैं आपके सामने बयान करता हूं, वक्त भी आखिरी मरहले पे है, मैं इसका तर्जुमा पेश करता हूं। देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है और कहते हैं कि पारतुल यथादी आया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत की तिलावत की, क्या या अय्युहन नास कुलू मिम्मा फिल अर्दी हलालन तैयबा, अय लोगो तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो तुम्हें जमीन से पाक रोजी पाक चीजें दी है उसी को खाओ और खाओ और उसी को खाओ। तो कहा कि फकाम साद बिन वक्कास, तो साद बिन वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु खड़े हो गए और खड़े होकर क्या कहा, या रसूल अल्लाह उदउ अल्लाह अन यजअलनी मुस्तजाबुद दावा, अय अल्लाह के रसूल मेरे लिए दुआ कर दीजिए कि मैं मुस्तजाबुद दावा बन जाऊं। मुस्तजाबुद दावा जानते किसको कहते हैं? हैं? ऐसा आदमी जो अगर अल्लाह के से दुआ करे तो उसकी दुआ रद्द ना हो, कबूल कर ली जाए, कोई उसकी दुआ रद्द ना होती हो। और आप हजरत साद बिन वक्कास जिनका मैंने इस हदीस में नाम लिया है, इनकी तारीफ उठा करके देख लें, पढ़ लें इनकी सीरत को, कभी भी अल्लाह रब्बुल आलमीन इनकी दुआ को रद्द नहीं किया है। एक तालिब इल्म जो इस्राइल में वो बहुत अच्छी तरह जानता है, तो कहा या रसूल अल्लाह उदउ अल्लाह अन यजअलनी मुस्तजाबुद दावा, मुझे आप मेरे हक में दुआ कर दीजिए कि मुस्तजाबुद दावा हूं। दो तीन चीजें इसे बहुत वाज़ह तौर पर मालूम हो रही है हदीस में। एक तो पहली चीज ये मालूम हुई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी ये अख्तियार नहीं है कि किसी को मुस्तजाबुद दावा बना जाए बना दे। अल्लाह से कह रहे कि अल्लाह मेरे लिए दुआ कर दे कि अल्लाह मुझे बना दे, नबी को भी ये अख्तियार नहीं है। और दूसरी चीज मालूम हुई कि आप किसी से दुआ करने के लिए कह सकते हैं कि मेरे हक में दुआ कर दीजिए बशर्ते कि वो जिंदा हो। असल चीज तो यहां बताना मकसद है, बशर्ते कि वो जिंदा हो, मुर्दों से नहीं, जो बाबाओं की कब्रों पर मजारों पर जाकर के वहां वसीला पकड़ते हैं और उनके तुफैल में अपनी दुआओं को अल्लाह तक पहुंचाते हैं। जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां पर हजरत साद ने अल्लाह के रसूल से कहा, बिल्कुल वाज़ह है अल्लाह के रसूल मौजूद है और कहते हैं अल्लाह के रसूल मेरे लिए दुआ कर दीजिए,
तो आप ऐसे शख्स से कह सकते हैं जो जिंदा हो, नेक हो, मुत्तकी हो, परहेजगार हो, आप उसके पास जाएं, अपनी मसाइल को उसके सामने रखें और कहें भाई मेरे लिए भी आप दुआ कर दीजिए, जो है मैं बहुत परेशान हूं, है तो आप दुआ करा सकते हैं। दूसरी चीज है फकाल लहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस कहा या साद, ऐ साद मैं तुम्हें एक नुस्खा बताता हूं, अगर इस नुस्खे पर अमल कर लोगे तो तुम मुस्तजाबुद्दुआ बन जाओगे। नुस्खा बताया अल्लाह के रसूल ने, अल्लाह अकबर, देखिए कौन सा नुस्खा है, ये नुस्खा आप लेके जाइएगा, गांठ दे लीजिएगा अपने गिरेबान में, आज अपने दामन में बांध लीजिएगा। फरमाया या साद अतीब मत आमक तकुन मुस्तजाबुद्दुआ, ऐ साद अपने खाने को पाक कर ले, हलाल कर ले, मुस्तजाबुद्दुआ बन जाएगा। अगर आपका खाना हराम है तो आपकी दुआ रद्द कर दी जाएगी, काबिल कबूल नहीं हो सकती है। हजरत साद बिन वक्कास रज़ी अल्लाह तआला को अल्लाह के रसूल ने यह नुस्खा बताया कि ऐ साद हराम रोजी छोड़ दो और अपने खाने को पाक कर लो, पाकीजा कर लो, हलाल कर लो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के नजदीक तुम खुद मुस्तजाबुद्दुआ बन जाओगे, अल्लाह तुम्हारी दुआएं खुद कबूल करने वाला है और करेगा। والذي نفسي محمد بيدي قال اگر سن لے جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے ان العبد ليقذف اللقمه الحرام في جوفه ما يتقبل منه عمرا 40 يوما واي عبد نبت لحمه من السوق والربا فالنار اولى به۔ یہ روایت طبرانی فی المعجم الاوسط میں موجود ہے اور علامہ البانی کے نزدیک حسن لغیرہ ہی ہے۔ روایت اس لیے میں بتا رہا ہوں کہ کوئی یہ نہ سوچے کہ مولانا صاحب نے کہاں سے روایت پیش کی ہے، हसन ले गैरी अल मरबानी के नजदीक है, मौजम तबरानी रवा तबरानी फिर मौजम औसत। तो कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने कहा उस जात की कसम इसके हाथ में मोहम्मद की जान है, बेशक बंदा अपने पेट में हराम लुकमा डालता है तो उसकी 40 दिन तक कोई अमल काबिले कबूल नहीं होती है, और वो बंदा जिसका गोश्त ही पला और बढ़ा हो सूद से और हराम से तो आग ही उसका ठिकाना है, उसका ठिकाना आग ही है, जहन्नम ही है। अब जब पूरी की पूरी बॉडी जो है आपकी हराम ही से पला पढ़ा, परवरिश आपकी उसी से हुई है, चाहे जिस नाहिये से हुई है, और एक लुकमा आप हलाल हराम खा ले, 40 दिन तक नमाज पढ़े जा करके खलास कबूल ही नहीं होनी है, 40 दिन तक नमाज फिर पढ़े आप एक लुकमा खा करके फिर खलास, हज करें, उमरा करें, रमजान आ रहा है जाकर के रमजान में आप जो है 300 दिन रोजे रखे और हराम लुकमे खाते रहे, कोई चीज काबिल कबूल आपकी नहीं हो सकती है। बहरहाल मकसद यह है कि हराम चीजें ये निहायत ही खतरनाक है, रोजी हलाल होनी चाहिए, पाकीज़ा और तैयब होनी चाहिए। आखिरी हदीस बयान करके मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। हजरत नुमान बिन बशीर रजी अल्लाह तआला की रिवायत है, फरमाते हैं कि यकूल समीत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, इन्नल हलाल बय्यन व इन्नल हराम बय्यन, हलाल बिल्कुल वाज़ह है और हराम बिल्कुल वाज़ह, क्या है कोई फर्क? अरे बहुत सारी चीजें भाई, हलाल बिल्कुल एक तरफ, आपको मालूम है कि फला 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 चीज ये हलाल है, और ये भी मालूम है कि भाई ये चीज फला फला चीज हराम है। वह बैनहुमा उमूर मुश्तबिहा, हलाल और हराम के दरमियान में कुछ चीजें मुश्तबे होती हैं, मशकूक होती हैं, आपको इल्म नहीं है, आपको पता नहीं है क्या ये हलाल है या हराम है, होता नहीं बात चीज है, शक में आदमी पड़ जाता है भाई यार मालूम नहीं यार हलाल है हराम है। जैसे कंपनी वाले सनैया में बहुत सारी कंपनियां है ना चलती हैं, जैसे हमारे यहाँ सनैया में बहुत सारे लोग माल लेकर कंपनियों से आते हैं, जो प्लास्टिक वाले प्लास्टिक लेके आएंगे, मिठाई वाले मिठाई लेकर के आएंगे, बिस्कुट वाले बिस्कुट लेकर के आएंगे, अब चाहे मुदीर से पूछे ना पूछे, लेकिन आपको शक है कि नहीं है, पता नहीं यार पूछ के लाया या नहीं लाया है, ऐसा तो नहीं चोरी करके लाया, ऐसा तो नहीं कि माल खराब हो गया था इसलिए उठा लाया है, कहीं मैं बोला ना जाऊं मशकूक हो गया कि नहीं हो गया, या इसके अलावा बहुत सारी चीजें हैं। जो चीजें हलाल वाजे हराम वाजे, इन दोनों के दरमियान कुछ चीजें ऐसी हैं जो मशकूक होती हैं, लाए वालों वहां कतीरु मिनन्नास, लोगों में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इससे नावाकिफ हैं, नहीं जानते हैं। फमानि तकशुबहात इस्तबरा लिदीन ही वही सही, और जो शख्स शुबहे की चीजों से बच गया उसने अपनी इज्जत और अपनी दीन को बचा लिया, महफूज कर लिया। शुबहे की चीजों से अगर आपने अपने आप को बचा लिया तो आपने अपने दीन की भी हिफाजत की और अपनी इज्जत की भी हिफाजत की। दीन की हिफाजत कैसे की आपने? दीन की हिफाजत से की कि जाहिर सी बात है आप हराम खाने से बच गए, हो सकता हराम रहा हो
और इज्जत आपने बचाई। बहुत सारे मौके, बहुत सारी चीजें ऐसी होती है कि जहां आपकी इज्जत पर भी हमला होता है, ऐसी गलियां, ऐसे रास्ते, ऐसे मोहल्ले, चाहे वो शराबखोरी हो या तवायफों का अड्डा हो या और कोई चीज हो, ऐसे रास्ते पर अगर आपका गुजर होता है तो आपकी इज्जत पर हमला होगा या नहीं होगा। तो क्यों शुभ के रास्ते पर आप जाए कि लोग मुझे कहें कि रमनी साहब भी उधर से गुजर रहे थे, या फला आदमी भी शराब के रास्ते से गया था, तवायफों के रास्तों से उसका भी गुजर बार बार होता है, रोजाना जाता आता है, अगर चाहे आप उसमें नहीं है लेकिन शुभा हुआ ना लोगों को, या ऐसे पानी रखा हुआ इसमें एक कतरा शराब मिला दिया किसी ने और आपको नहीं मालूम है लेकिन आपने पी लिया, दूसरा आदमी देख रहा है वो कहता है मौली साहब भी पीते हैं उसमें मिला करके, आपकी इज्जत पर उसने कीचड़ उछाला कि नहीं उछाला। तो शुभ का अगर आपको शुभा है तो फौरन उससे बच जाना चाहिए, क्योंकि ये इससे आपकी इज्जत और आपकी दीन दोनों की हिफाजत हो जाती है। और इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आगे, वमन वका फि शुबहाति कराइन यरा हौल अल हिमा यूशक अन यवाकिहु। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाल दी है कि जो शख्स शुबहे की चीजों में पड़ जाता है, बच जाता है, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उसी तरह से है कि जिस तरह से एक चिरागाह है, एक चिरागाह जिसमें आप बकरियां चराते हैं, ऊंट चराते हैं, गाय चराते हैं, अपनी जानवरों को ले जाते हैं और वहां ले जाकर के आप धीरे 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 दूसरे की चिरागाह में आपकी बकरियां, आपकी ऊंट, आपकी गाय चली गई, तो ऐसी जगहों पर आप क्यों लड़के जाए कि आपको शुमार हो कि कहीं मेरी बकरियां उस पर मुंह न मार दे, उसके फसल में न चली जाए। इसलिए ऐसी जगहों पर जाने से अल्लाह के रसूल ने ले जाने से वहां पर मना किया है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि हर बादशाह के लिए एक चिरागाह है, अलावा इन्ना हिमल्लाहि फी अर्दिही महारिमहु। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि और अल्लाह रब्बुल आलमीन के चिरागाह इस दुनिया में जो है उसकी हराम करदा चीजें हैं, इसलिए उससे बचो, और शुबहे की चीजों से बचोगे तो जाहिर सी बात है ऐसी चीजें आप नहीं खाओगे। अलावा इन्नल जसद वुज़गा وَإِذَا صَلَحَتْ صَلَحَ الْجَسَدُ كُلُّهُ وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ أَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ। इस हदीस के आखिर में अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जान लो कि जिस्म के हिस्से में एक लोथड़ा है और अगर वो सही सालिम और तंदुरुस्त रहे तो आपका पूरा जिस्म सही सालिम और तंदुरुस्त रहेगा, और अगर वो खराब हो जाए तो आपका पूरा जिस्म खराब हो जाएगा। और वो क्या है? अला वही अल-क़ल्ब, क्या है? दिल है। पूरी हदीस में देखें आप, इस हदीस को इमाम बुखारी ने किताबुल ईमान में जिक्र किया है और पूरी हदीस में ईमान के कहीं लफ्ज मौजूद नहीं है और कहीं इशारा भी आपको नहीं मिलेगा कि इस बात से ईमान की तरफ इशारा हो रहा हो। फिर अल्लाह हजरत इमाम बुखारी इसको किताबुल ईमान में क्यों लाए भाई? किस बात की तरफ इशारा करना मकसद है उनका? समझने की बात है कि नहीं? और इस हदीस का आखिरी लफ्ज जो है वो कल ऊपर जाके खत्म होता है, अला वही कल्ब, दिल अगर दुरुस्त है तो पूरा जिस्म दुरुस्त, दिल अगर खराब हो गया तो पूरा जिस्म खराब। अब देखिए दिल का जो जिक्र किया है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने, यह एक बहुत साइंटिफिक बात बताई है, साइंटिफिक बात जिक्र किया है। क्या है कि जब इंसान कोई लुकमा अपने मुंह में डालता है, एक लुकमा आपने लिया खाने का, रोटी का, चावल का, किसी भी चीज का, आपके मुंह में लिया अपने और हुलकोम के जरिए से आपके पेट में चला गया, जो लुकमा आप खाते हैं वो लुकमा जो अंदर गया है उसके दो हिस्से बन जाते हैं। कितने हिस्से बनते हैं? एक हिस्सा फुजला बन जाता है, एक हिस्सा क्या बन जाता है? फुजला। और दूसरा हिस्सा लुगदी बन जाता है। लुगदी जानते हैं? वो लुगदी बन करके वो जिगर के हवाले कर देता है और जिगर जो उसको पीस करके खून बना करके दिल के हवाले कर देता है। जिगर उसको पीस करके कहां हवाले करता है? दिल के हवाले कर देता है। और दिल जो है पूरे जिस्म में खून को पंप करता है, पूरे जिस्म में खून को पंप करता है ऊपर से नीचे तक, जितने भी जिस्म में नसें हैं हर नस में उसी दिल के जरिए से खून पहुंचता है। अगर दिल बंद हो जाए तो कहते ना हार्ट अटैक हो गया, दिल बंद हो गया तो इंसान की जिंदगी खत्म, और वही दिल पूरे जिस्म में खून को पहुंचाता है। अब आप सोचें इस बात को कि इंसान ने जो लुकमा खाया था वो लुकमा अगर हराम का गया और उसी के दो हिस्से बने
और उसी का खून बना और उसी खून से वो दिल तक पहुंच गया और दिल पूरे जिसमें वो पंप कर रहा है, तो जाहिर सी बात है जब वो सोचेगा तो खराबी सोचेगा, बोलेगा तो खराबी बोलेगा, चलेगा तो गलत रास्ते पर चलेगा। तमाम चीजें तमाम उसी दिल की वजह से उसके ईमान पर इतना असर पड़ा कि सारी चीजें उसकी खराब हो गई उसी दिल की वजह से। दिल ही में तो वो लुकमा जो आपने खाया था हराम, और अगर आप हलाल खाते हैं और जो लोग हलाल खाते हैं उनकी सोच देखिए, उनकी फिक्र देखिए, उनकी दानिश्वरी देखिए। लेकिन ऐसे भी आपको मिलेंगे कि हराम खाते फिर भी दानिश्वर बने बैठे हैं। आप नहीं कह सकते हैं कि भाई फला आदमी तो बहुत दानिश्वर हुआ, उसका पूरा मामला ही सूदी कारोबार पूरा किससे। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में जो बयान किया है, ये दिल का मामला ऐसा है कि अगर दिल जो है इंसान का खराब हो जाए तो पूरा जिस्म उसका खराब हो जाता है, और अगर सही सालिम और दुरुस्त है तो पूरा जिस्म उसका सही सालिम और दुरुस्त है। आखिरी बात कह के मैं बात खत्म करता हूं, आपको ये बताइए कि आखिर दिल जो है, दिल के ताल्लुक से बात यह है कि कुरान करीम कहां नाज़िल हुआ है? कुरान करीम कहां नाज़िल हुआ है? दिल पर। किसके दिल पर? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर, क्यात पर या दिमाग पर? कहां नाज़िल हुआ? दिल पर। दलील क्या है? आइए दलील कुरान करीम की आयत सूरह अश-शूरा आयत नंबर 192 से 195 तक आप पढ़ें। अल्लाह ताला ने फरमाया وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ। बिना शुभा शक व शुभा ये कुरान जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल करता है और उसे अमानतदार फरिश्ता लेकर आया है, आपके दिल पर उतरा है कि आप आगाह कर दे कर देने वालों में से हो जाए। साफ अरबी जुबान में उतरा है। अगर दिल ही खराब हो जाए तो सारा मामला खराब होगा कि नहीं होगा? गोया कि दिल का जिस्म पर बहुत बड़ा असर है, इसलिए इंसान को दिल नहीं खराब करना चाहिए। और कुरान हमारा दस्तूर हयात है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल पर उतरा है। अगर दिल खराब हो जाए इंसान का तो क्या हाल होगा? कुरान करीम से इंसान कैसे फायदा उठाएगा? और कुरान करीम जो हमारे दिलों में अगर पाक साफ सुथरा अगर हमारा दिल है तो हम उसको पढ़ेंगे, तदब्बुर हासिल करेंगे, गौर फिक्र करेंगे तो हमें हिदायत और रहनुमाई मिलेगी। और अगर हमारा दिल पाक साफ सुथरा नहीं है तो कभी भी हमें हिदायत और रहनुमाई कैसे मिल सकती है? इसलिए कुरान करीम का ताल्लुक दिल से है, हाथ से, दिमाग से, इन तमाम चीजों से नहीं। इसलिए इंसान को हमेशा दिल पाक साफ सुथरा होना चाहिए और इंसान को हमेशा जो है दिल साफ सुथरा रखना चाहिए। और मालूम हुआ यह हुआ आखिर में पूरी तकरीर का खुलासा यह है कि सारी की सारी बातें जितनी भी मैंने आपके सामने बयान की है सब का, जितनी भी नेकियां आप करते हैं सब के सब रिश्ते हलाल पर आकर रुक जाती है, रिश्ते हलाल पर आके रुक जाती है। और हमारी तवज्जो नमाज, रोजा, ज़कात, हज, उम्रा, बहुत सारी नेकियों की तरफ तो होती है लेकिन हमारी तवज्जो हलाल हराम की तरफ नहीं होती है कि हम हलाल रोजी खा रहे हैं या हराम रोजी खा रहे हैं। हमारा जो मंबा है, जिससे हम रोजी तलाश करते हैं, वो तरीका कैसा है, किस तरीके से हम पैसा ले रहे हैं, चोरी कर रहे हैं, डकैती कर रहे हैं, या किसी भी तरीके से हम उसको हलाल समझ करके और उसको हथिया रहे हैं। लेकिन अगर आप फैसला खुद करें कि जिस तरह से आप रोजी हासिल करते हैं अगर वो हलाल है, आपका दिल मुतमईन है तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप मुतमईन नहीं तो गौर करें, फिक्र करें कि ये बहुत ही खतरनाक मामला है। अगर आपकी रोजी हलाल नहीं है, हराम रोजी से आप परवरिश करते हैं अपने बच्चों की, खुद अपने आप को आप परवरिश में और उसी से अपने आप अपनी परवरिश करते हैं, तो कभी भी आपकी दुआ काबिले कबूल नहीं हो सकती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ नहायत ही खतरनाक साबित होगा, दुनिया में भी आखिरत में भी। इसलिए हमको और आपको चाहिए कि हम और आप अपनी रोजी पर तवज्जो दें। नमाज, रोजा, ज़कात, सदका, खैरात, ये सब एक तरफ है, ये तो हमारे लिए अमल सवाले है ही, लेकिन हमें इस बात की भी जरूरत है कि हम अपनी रोजी पर भी तवज्जो दें। रिस्क जिसको हमने
समझ रखा है, जिसकी जिसकी तगोदौर कोशिश हम सुबह से शाम तक करते हैं, अगर वो गलत साबित हो गई तो नहायत ही खतरनाक हमारे लिए साबित होगा। अल्लाह से दुआ, अल्लाह ताला हम लोगों को रिज़्क हलाल की तौफीक अता फरमाए, हराम रोजी से महफूज रखे, जब तक जिंदा रखे ईमान पर जिंदा रखे, इस्लाम पर जिंदा रखे, खात्मा हो तो ईमान पर हो, इस्लाम पर हो, मुवहिद बनाए, मुशरिक न बनाए अल्लाह ताला, और कुफ्र और शिर्क के खिलाफ उससे अल्लाह ताला हम लोगों को महफूज रखे, और रोजी रसा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन को समझे। दुनिया में कोई और शख्स आपको रोजी नहीं दे सकता है। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हम लोगों को इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।